राम दोस्तों, जय श्री राम। और आ गई है बारिश और बढ़िया सा मौसम अभी। और अभी अभी पहुँचे हम लोग घर और पैदल ही आए हम लोग। तो बहुत अच्छी बारिश होगी, बारिश आने से पहले हम लोग घर पहुँच गए। अब देखता हूँ जी अंदर क्या हो रहा है। अंदर तो एक यहाँ पर शेर बैठा हुआ है, एक छोटी शेरनी है यहाँ पर और यहाँ पे है भाई पहाड़ी शेरनी। देखो क्या बना रही है भाई पहाड़ी शेरनी। जय श्री राम। पहाड़ी शेरनी क्या बना रही हो भाई? रोटी। अच्छा, आलू रोटी। यस। अच्छा चलो बहुत बढ़िया। आलू तो ये हैं, दिख नहीं रहा। क्या बात है, अंधेरा हो रहा है क्या अंदर बारिश से? बंद हो रखा था। अच्छा अच्छा अच्छा, चलो बढ़िया बढ़िया। मानस क्या कैसा रहा स्कूल में आज? बढ़िया रहा? बढ़िया रहा। पढ़ाई ठीक रही? हाँ, पढ़ाई तो ठीक ही रही। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं में बैठ गया। हाँ। अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए जय श्री जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।